जय श्री राम। मित्रों, इधर भरत अपने बड़े भैया को मनाने जा रहे हैं और उधर भरत को देखकर गोराज ने फिर से अपनी सेना तैयार कर ली भरत से मुकाबला करने के लिए। आइए देखते हैं आगे क्या होता है। भाई उलावहु थोक जनी, आज काज बड़ मोही। सुनी सरोस बोले सुभट, वीर अधीरन मोही। निषाद राज ने कहा, अरे भाइयों, धोखा न लाना, अर्थात मरने से मत घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे, हे वीर, अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करही कटकु बिनु भट बिनु घोरे। जीवन पाउन पाछे धरही, रुंड मुंडमय मेदिनी करही। हे नाथ, श्री रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर, बिना घोड़े, बिना हाथी के कर देंगे। एक एक वीर और एक एक घोड़े को सिर और धड़ों से इस पृथ्वी को छा देंगे। दीख निसात नाथ भल टोलू, कहेऊ बजाऊ जुझाऊ ढोलू। इतना कहत छीक भई बाएं, कहेऊ सगुनन खेत सुहाए। निषाद राज ने वीरों का बढ़िया दल देखकर कहा, जुझारू, लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाईं ओर से छींक हुई। सगुन विचारने वालों ने कहा कि खेत सुंदर है, जीत होगी। बूढ़ो ये कह सगुन विचारी, भरत ही मिलियन हो ही रारी। राम ही भरतु मनावन जाही, सगुन कहयस विग्रहु नाही। एक बूढ़े ने सगुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। शगुन ऐसा ही कह रहा है कि विरोध नहीं है। सुनि गुह कहीं नीक कह बूढ़ा, सहसा करी पछिताहि विमूढ़ा। भरत सुभाऊ सीलु बिनु बूझे, बड़ी हित हानि जानि बिनु जूझे। यह सुनकर निषाद राजगुह ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है। जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हित की बहुत बड़ी हानि है। कहु घाट भट समिति बसब, लेउ मरम मिल जाई। बूझ मित्र अरु मध्य गति, तस तब करी हूँ आई। आतियो, हे वीरों, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का है या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूँगा। लखन स्नेहु सुभाय सुहाए, बैरु प्रीति नहीं दुरहि दुराए। अस कही भेंट
सजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूँगा। बैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरन मंगवाए। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कहारन आने। मिलन साजु सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। देखी दूरी ते कही निज नामू, कीन्ह मुनि सही दंड प्रणामू। जानी राम प्रिय दीन यसीसा, भरत ही कहेऊ बुझाई मुनीसा। निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर से ही दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है। राम सखा सुनी संदनु त्यागा, चले उचरी उमगत अनुरागा। गाँव जाति गुह नाम सुनाई, किन्ह जोहारो माथ महिलाई। यह श्री राम जी का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वह रथ से उतरकर प्रेम में उमगते हुए चले। निषाद राजगुह ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की। करत दंडवत देखित ही, भरत लीन उरलाई। मनहु लखन सन प्रेम भई, प्रेम उन हृदय समाई। दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उनको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंटत भरत ताहि अति प्रीति, लोग सिहाई प्रेम कई रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहि तेहि बरसहि फूला। भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीत को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्ष्यापूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उनकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोक वेद सब भाति ही नीचा, जासु छाह दुई ले सींचा। तेहि भरि अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परि पूरति गाता। वे कहते हैं जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिनकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद ने अखबार भरकर हृदय से चिपटा कर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम बस शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण होकर के मिल रहे हैं। राम राम कही जे जमुहाई, तिनहिन पाप पुंज समुहाई। यह तो राम लाई उरलीना, कुल समेत जगु पावन कीन्हा।
जो लोग राम राम कहकर जम्हाई लेते हैं, अर्थात आलस से भी जिनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आते। फिर इस गू को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगाया था। कुल समेत इसे जगत पावन मतलब जगत को पवित्र करने वाला बना दिया है। कर्म नाश जलु सुर सरि परही, तेहि को कहूँ शीस नहीं धरेई। उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीक भये ब्रह्म समाना। कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गए। मित्रों, अब आगे की कथा हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।